हेलो फ्रेंड्स, गजानन ऑटो सर्विस एंड पार्ट्स में फिर से एक बार आपका दोस्तों स्वागत करता हूँ। और एक्चुअली आज दोस्तों हमारे पास एक प्रॉब्लम आया है। तो ये दोस्तों प्रॉब्लम ज़्यादातर जो हीरो की गाड़ियाँ रहती है एंड होंडा की गाड़ियाँ रहती है। तो होंडा की गाड़ियों में आपने देखा होगा दोस्तों कि जो जब सेल लगाते हैं तो एक अलग से आवाज़ आती है। तो उसका जो क्रैंक का छेड़ा रहता है दोस्तों वो बैंड हो गया होता है, उसी कारण से दोस्तों ये आवाज़ आती है। तो आज इसी टॉपिक पे हम वीडियो बनाने वाले हैं। तो मैं एक बार आपको गाड़ी चालू करके दिखा देता हूँ किस तरह का साउंड करता है दोस्तों। जब क्रैंक का जो छेड़ा रहता है वो अलग से बैंड हो जाता है, मतलब जो बैंड हो जाता है तब दोस्तों वो जो बैंडेक्स रहता है सेल का उसे टच करता है, उसके कारण दोस्तों एक अलग से आवाज़ आती है। तो वो आवाज़ मैं आपको सुनाने वाला हूँ और उसका सॉल्यूशन कैसे करते वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ठीक है, तो सबसे पहले गाड़ी चालू करते हैं। ठीक है गाइस, आपने शायद सुना होगा इस गाड़ी के अंदर ये प्रॉब्लम आया है दोस्तों। एक एक चीज़ पूरी मैं आपको जानकारी दूंगा, तो वीडियो पूरा देखिएगा ताकि आपको अच्छे से नॉलेज मिल सके। तो फटाफट से एक बार मैं फिर से आवाज़ आपको सुना के दिखाता हूँ। ठीक है गाइस, यही आवाज़ आता है। तो एक बार मैं पूरा क्लच असेंबली जो रहता है वो क्लच कवर होता है वो खोल देंगे। साथ ही में दोस्तों ये गाड़ी ने मतलब ये कस्टमर ने कहीं पे काम करवाया था क्लच का, तो जिसके कारण दोस्तों पिकअप भी नहीं ले रही गाड़ी। तो फुल थ्रोटल देने पर भी गाड़ी अच्छे से नहीं चल रही, तो वो भी हम चेक करने वाले हैं। और उसके बाद दिखाऊंगा कैसे इसका रिपेयर कर दे, कैसे इसका सॉल्यूशन कर दे। ठीक है, और ये प्रॉब्लम हीरो ड्यूटी में आया है, लेकिन दोस्तों ज़्यादातर ये प्रॉब्लम एक्टिवा के अंदर सबसे ज़्यादा देखा है अभी तक। तो फटाफट से एक बार खोल देते हैं इसको। तो दोस्तों यहाँ तक हमने खोल दिया और जो पिकअप का प्रॉब्लम था वो मिल गया, मतलब यहाँ पे ऑयल से लीक हो गया है, जिसके कारण दोस्तों जो बेल्ट है उसके ऊपर, पीछे रोलर है उसके ऊपर शायद क्लच शू पे भी ऑयल आ चुका होगा, जिसके कारण दोस्तों जो बेल्ट रहता है वो ठीक से पकड़ता नहीं है और गाड़ी स्लिप मारती है। ठीक है, तो फिलहाल वो तो हम कर देंगे। सबसे पहले पूरी चीज़ें अच्छे से साफ़ करके इसका ऑयल सील चेंज कर देंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये क्लच का काम करवाया हुआ है क्योंकि ये नया डाला हुआ है। ठीक है, और ये ऑफ मार्केट का है, तो इसको भी अच्छे से क्लीन कर देंगे क्योंकि ये वाइब्रेशन का काम करता है। साथ ही में दोस्तों जैसे हमारे बाइक में क्लच प्लेट आती है, ठीक उसी तरह इसके अंदर क्लच शू आते हैं। तो क्लच शू के ऊपर मैंने वीडियो बनाया। अगर आपकी गाड़ी में वाइब्रेशन आता है, स्टीयरिंग वाइब्रेशन, हैंडल वाइब्रेशन जिसको बोलते हैं, तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, वहाँ जाके आप चेक कर सकते हैं। तो भी फ़िलहाल हमारे पास ये प्रॉब्लम आया साउंड के लिए। और जो ये दोस्तों इसका सेल्फ बैंडेक्स है और ये यहाँ पर लगता है। ठीक है, बिल्कुल ये होल पे मैं एक बार आपको लगा के दिखाता हूँ। ठीक है, बिल्कुल इस तरह से लगता है। और जब गाड़ी दोस्तों चालू करते हैं तो पीछे की साइड यहाँ पे सेल आता है, ये वाला। ठीक है गाइस, ये सेल घूमता है, जिसके कारण दोस्तों ये बैंडेक्स बाहर की तरफ आता है। और बाहर की तरफ आता है तब यहाँ पे जो ये जो दोस्तों क्रैंक का एक का जो छेड़ा रहता है ये बैंड हो गया होता है नॉर्मली, तो जिसके कारण दोस्तों ये आउट घूमता है। और आउट घूमने के कारण दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं बैंडेक्स का क्या हाल हुआ है। ठीक है, तो इसके ऊपर भी मैंने एक अलग से वीडियो बनाया। अगर आपकी जो गाड़ी रहती है दोस्तों एक्टिवा हो या कोई भी हो, जिसके अंदर अगर बैंडेक्स की ये दोस्तों ऊपर का चीरा ख़राब हो जाए तो इसको कैसे रिपेयर करते हैं, बस 30-40 रुपये लगते हैं इसको रिपेयर करने में। तो वो भी बनाया क्योंकि आप नया लेने जाओगे तो 1400 या 1500 के आसपास ये ओरिजिनल मिलता है होंडा का। ठीक है, उससे तो अच्छा है आप सिर्फ ऊपर की रिपेयर किट आती है वो चेंज कर दीजिए। वो उसका भी मैं दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। तो इसको अगर आपके पास आपकी गाड़ी में ये ख़राब हो गया है तो कैसे रिपेयर कर सकते हैं, तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। ठीक है, तो फटाफट से ये सारा ऑयल सब निकाल के, मतलब ये सब साफ़ कर देंगे अच्छे से क्लीन करके। बाद में ये दोस्तों कैसे थ्रू करना है उसके बारे में मैं बताऊंगा आपको। ओके, तो गाइस यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं हमने पूरा मतलब इंजन का जो चैम्बर रहता है वो अच्छे से साफ़ कर दिया। और जो बैंड वाला पोर्शन था दोस्तों ये वाला, ठीक है, तो जब यहाँ से हमारा सेल्फ घूमता है तो ये क्रैंक की शाफ्ट जो रहती है एक तरफ वाली वो बैंड हो गई होती है और इसके कारण ये आउट घूमती है। तो साथ में जो हमारा बैंडेक्स रहता है उसको भी आउट घुमाती है। तो ये रहा बैंडेक्स रिपेयर कैसे करना है उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना दिया था चैनल पे, तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, वहाँ जाके चेक कर सकते हैं। तो अभी ये रिपेयर हो चुका है
अभी इसको बाकी है और इसको रिपेयर पहले एक बार खोल के हम करेंगे बाहर से, मतलब ये अभी टेम्पररी मैंने लगाया, सब ढीला ही है, ठीक है दोस्तों। तो पहले एक बार खोल के इसका टूल्स एक बनाया है हमने अलग से, ये वाला, ठीक है गाइस, जिसके थ्रू हम अंदर से डायरेक्ट इसको खोल के करेंगे और उसके बाद फिटिंग करके इसको घुमा के बाद में करेंगे, ठीक है। तो पहले मैं इसको कैसे खोल के करना है वो दिखा देता हूँ और फिर बंद गाड़ी में मतलब चक्कर लगाने के बाद कैसे थ्रू करना है वो भी दिखा देता हूँ। ओके तो गाइज़ यहाँ पे मतलब जो अंदर की साइड से जो साफ्टिंग से जो करना चाहते थे उसमें एक प्रॉब्लम आती है कि ये जो क्रैंक की शाफ्ट है दोस्तों कुछ ज़्यादा ही बैंड है। उस हिसाब से अभी फिटिंग करके इसको चेक करेंगे। मतलब ये कई तरह से कर सकते हैं, आप यहाँ से भी कर सकते हैं, यहाँ से भी कर सकते हैं, ऊपर की तरफ से देख के भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये बैंड कैसे है। तो अभी दोस्तों देखो, ये जो हमारा बैंडेक्स है बिल्कुल सही पोजीशन में लगा हुआ है, लेकिन अभी यहाँ पे आप नीचे की साइड देखोगे तो ये टच नहीं कर रहा, लेकिन जैसे जैसे इसको घुमाते हैं बाद में ये टच करने लगता है। देखो दोस्तों, अभी ये जो पोर्शन है यहाँ पे शायद आपको दिख रहा होगा, बैंडेक्स को जो ये चक्कर है ये वो टच कर रहा है, ठीक है। सेल्फ चक्कर बोलते हैं इसको क्रैंक का, ठीक है। ये टच करता है, देखो शायद आपको आवाज़ भी सुनाई दे रही होगी। मतलब ये अभी शाफ्ट यहाँ से बैंड है, ठीक है। तो इसको यहाँ लाके इसको यहाँ पे हमें ठोकना है, ठीक है। उस हिसाब से थोड़ा ही ठोकना है, फिर चेक करना है, फिर रोटेशन मार के थोड़ा ठोकना है, फिर चेक करना है। तो यहाँ पे मैं ठोक के एक बार आपको मतलब यही इसी तरह से हमें पूरे चक्कर को चेक करते रहना है। जब पूरा चक्कर में घुमाओ और यहाँ पे टच ना करे, मतलब समझ लेना कि ये बिल्कुल रेडी हो चुका है, ठीक है। क्योंकि जब सेल्फ लगाते, सेल्फ जो दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा होगा शायद, तो जब सेल्फ लगाते तो ये चक्कर बाहर की तरफ आता है, ठीक है, यहाँ पे। और ये चक्कर जो रहता है वो यहाँ पे आके लॉक होके इसको घुमाता है, ताकि हमारी क्रैंक घूमती है और पिस्टन अप डाउन होता है और गाड़ी चालू होती है, ठीक है। मतलब सर्कुलेशन होता है पूरा। तो अभी यहाँ पे ये जो पोर्शन है यहाँ आता है, रोटेशन करते तो उस टाइम टच करता है, ठीक है। यहाँ पे शायद आपको आवाज़ सुनाई दे रहा होगा। तो भी इसको यहाँ ला के हमें यहाँ पे ठोकना है हल्के हाथ से, बाद में फिर चेक करना है, फिर सही हो जाए तो दूसरी तरफ घुमाते रहना है और चेक करते रहना है। इसी तरह से पूरा सिस्टम चेक करते हैं हम।
ओके गाइस, तो जो क्रैंक का जो शाफ्ट था वो बैंड हो चुका था, वो सीधा हो चुका है। अभी फटाफट से मैं इसको फिटिंग करके आपको दिखाता हूँ कि सही में बिल्कुल थ्रू हुआ है या नहीं हुआ, क्योंकि जब सेल्फ लगाएंगे तो आवाज़ नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो फटाफट से इसको फिटिंग कर देता हूँ वापस से और फिर आपको चालू करके दिखाता हूँ। ओके, तो फाइनली गाइस जो कवर था वो बैठ चुका है। अभी मैं गाड़ी का सेल्फ लगा के आपको दिखा देता हूँ कि जो आवाज़ जो पहले था और बाद में था उसमें कितना डिफरेंस है। तो ये दोस्तों अभी फिटिंग करने के बाद मैं आपको सेल्फ लगा के दिखाता हूँ। चालू करो। ठीक गाइस, ये देखा आपने कि गाड़ी बिल्कुल ही आवाज़ नहीं कर रही। एक बार मैं फिर से आपको सेल्फ लगा के दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये बात का मतलब पहले ये बात का आवाज़ है। अभी दोस्तों मैं आपको अंदर वीडियो के अंदर ये पहले का आवाज़ भी आपको सुना देता हूँ। ये दोस्तों पहले का आवाज़ था जब गाड़ी चालू करते थे। तो ओके दोस्तों, आपको मैंने जो वीडियो में दिखाया पहले का आवाज़ जो था और अभी का जो आवाज़ है उनमें कितना डिफरेंस आ चुका है, ठीक है गाइस। तो मतलब यही प्रॉब्लम होता है जब क्रैंकशाफ्ट हमारी जो होती है दोस्तों वो बेंड हो जाती है और बेंडेक्स को टच करती है। जब सेल लगा दे तो वो आउट घूमता है और बेंडेक्स को ऊपर की साइड धकेलता है। तब दोस्तों जो खांचे बने होते हैं उसमें ठीक से फंसता नहीं है। कई बार तो दोस्तों सेल नहीं लगता और कई बार तो दोस्तों शाफ्ट पे जो चक्कर रहता है वो भी, उसके जो तीत रहते हैं वो भी ख़राब हो जाते हैं। तो सेम ऐसा दोस्तों और एक प्रॉब्लम आया है हमारे पास। अगर आप चाहते हैं तो उसके ऊपर भी मैं वीडियो बना के दूंगा। और वो प्रॉब्लम दोस्तों हीरो प्लेजर में आया है। तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि हीरो प्लेजर के अंदर दोस्तों ये वीडियो बनाऊँ या ना बनाऊँ, ठीक है। तो जितनी ज़्यादा कमेंट होगी उस हिसाब से मैं वीडियो बनाऊँगा। तो उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें दोस्तों जो मैंने वीडियो के अंदर कवर की है आपको अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो बनाएं तो नोटिफिकेशन आप तक मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।